तो गाइस हम लोग ने गोप्रो लिया है, गोप्रो 9 हीरो। तो गाइस मैंने पिछले वीडियो में डाला था, तो उस समय गोप्रो राइड का मैंने वीडियो डाला था। उस समय एक मेरे सब्सक्राइबर पूछ रहे थे कि भाई आपने तो गोप्रो दिखाया नहीं, उसके बाद में डायरेक्ट आप राइड का दिखा रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आया। तो गाइस मैं पहले गोप्रो दिखा देता हूँ कि गोप्रो एक्चुअल में क्या है। गोप्रो कैमरा है, काफ़ी लोग को नहीं पता है, तो इसीलिए मैं दिखा दे रहा हूँ। गोप्रो एक कैमरा है। तो मैंने लास्ट वीडियो में भी यही दिखाया था कि गोप्रो कैमरा का विजिबिलिटी कैसा है, स्टेबलाइजेशन कैसा है। तो उसी बेसिस में आपको मैं दिखा दे रहा हूँ कि गोप्रो ये है, गोप्रो 9। तो ये मैंने लिया है, ज़्यादा दिन नहीं हुआ है। और गाइस ये गोप्रो के अंदर में मैं दिखा देता हूँ आपको क्या क्या मिला है। तो गाइस गोप्रो के जैसे कि ये मैंने खोल चुका हूँ पहले ही, लेकिन अभी एक चार्जर है। ये चार्जर मैंने अपने सेफ्टी के लिए रखा हुआ है ताकि चार्ज करते रहूँ, क्योंकि इसका बैटरी थोड़ा जल्दी ख़त्म हो जाता है। ये मैंने एक्स्ट्रा एक कैप कवर लिया है जो कि आपके कैमरा को कवर करके रखता है, ये एक्स्ट्रा लिया है। भी पोर्ट एक मिल जाता है, ये आपको मिलेगा। और ये एक हेलमेट में आप माउंट करने के लिए एक मिलेगा, इसके को मेरे को मिला। और ये है गाइस गोप्रो। तो गोप्रो गाइस ये कैमरा है। तो गाइस इस कैमरा का सेटिंग मैं आपको बताने जाऊंगा अभी। ये कुछ डॉक्यूमेंट्स है, ये डॉक्यूमेंट्स गाइस, ये तो देखा जाए तो ऐसा कोई पढ़ता नहीं है गाइस, ये डॉक्यूमेंट है। तो गैस ये डॉक्यूमेंट खास मेरा कुछ काम का नहीं है, और वैसे भी काफ़ी लोगों के ये कुछ काम का ही नहीं है जो भी लेगा। तो गैस देख रहे हैं ये है गोप्रो। तो देख रहे हैं गैस ये ऊपर में जो टेम्पर ग्लास लगा हुआ है, ये टेम्पर ग्लास मैंने अलग से लिया है यहाँ का भी। और इसके साथ में पीछे वाला भी गैस मैंने टेम्पर ग्लास अलग से लिया है। ये फ्लिपकार्ट से मैंने मंगवाया था, तो ये मैंने इसको अलग से लगा लिया है ताकि मेरा शीशा में डायरेक्ट अगर गिर जाए तो ना लगे। तो यही कैमरा गाइस मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि इसमें सेटिंग जो है हम लोग का रो ऑडियो सेटिंग और विंड रिडक्शन सेटिंग जो है वो मेन चीज़ है इस गोप्रो में, जो कि हम लोग प्रॉपरली नहीं करते, जिसके कारण से जो वीडियो आता है वो प्रॉपर नहीं होता है, काफ़ी नॉइसी हो जाता है। तो गैस मैं दिखाता हूँ आपको इसमें दो। तो फिलहाल गैस मैंने वीडियो सेटिंग 2.7K 60 FPS में रखा हुआ है। इसी को आप एक बार क्लिक कर लीजिएगा, एडिट में जाइएगा तो आप देखेंगे यहाँ पे जो सेटिंग है इसमें नीचे चले जाइए गैस, ये रो ऑडियो। तो गैस जैसे कि रो ऑडियो मैंने ऑफ रखा हुआ है और विंड ऑन रखा हुआ है। तो विंड को गैस आप क्लिक कीजिएगा तो देखिए यहाँ पे सबसे नीचे में आपको रहेगा ऑटो। तो गैस ये ऑटो रहता है, इसमें सेकंड में आप ऑन है और थर्ड में आपका है ऑफ। तो ये जितना भी होगा गैस आप ऑन ही रखिएगा ताकि आपका जो विंड जो बाहर का, जब आप आउटडोर में अगर कैमरा कर रहे हैं तो उस समय आपको जितना भी नॉइस रहता है वो कैप्चर, ज़्यादा एक्स्ट्रा नॉइस जो रहेगा वो आपका कैप्चर नहीं रहेगा, थोड़ा कम लो वॉल्यूम में हो जाएगा और प्रॉपर आपको साउंड ट्रैक आएगा। ये हो गया। और गाइस आपको रॉ ऑडियो गाइस मैंने ऑफ रखा हुआ है। इसका नेक्स्ट मोड है लो, क्रिएट रॉ ऑडियो ट्रैक विथ नॉर्मल प्रोसेसिंग। लो करने से ये नॉर्मल प्रोसेसिंग रहेगा आपका जितना भी ऑडियो आएगा, और ये मीडियम है, प्रोसेसिंग थोड़ा स्पीड हो जाएगा, और ये हाई, ये प्रोसेस ज़्यादा स्पीड कर देगा। तो गैस ये आप अगर एडिटिंग कर रहे हैं तो गैस ये एडिटिंग में आप खुद से कर पाएंगे, तो आप हाई में रखिएगा एडिटिंग करना है। तो अगर आपको एडिटिंग नहीं करना है गैस तो आप डायरेक्ट इसको ऑफ करके रखिएगा, आपको इससे स्टैंडर्ड आपको ऑडियो आएगा, रॉ ऑडियो स्टैंडर्ड रहेगा, जिससे आपका ज़्यादा
एक्स्ट्रा वॉइस, जो बाहर से लोगों का वॉइस जो रहता है वो ज़्यादा नहीं आएगा, वो कम आएगा। तो गाइस होप आप लोग को ये सेटिंग एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, और होप ये सेटिंग आप लोग को हेल्पफुल रहेगा और अच्छा लगेगा, या ट्राई करके देखिएगा। अच्छा लगा तो डू सब्सक्राइब माय चैनल और लाइक बटन ज़रूर दबाई दीजिएगा। थैंक यू गाइस, फिर मिलेंगे। और ये कवर है तो मैं आपको दिखा देता हूँ ये इसका गेटअप कैसे आ जाएगा गाइस लगाने से। देखिए ऐसा लगेगा, और ये कवर इसका यहाँ पे आ जाएगा ताकि कैमरा जब आपका ऑफ हो जाएगा दिखेगा नहीं।